फाइनली आज है आखिरी दिन वेज थाली का। बाकी रेसिपीज तो आप लोग को बहुत ज़्यादा पसंद आई और ये भी आप लोग को ज़रूर पसंद आएगी। हाँ तो देखो, इसे बनाने के लिए करना क्या है, लेना है 1 से 1.5 कप भर के आटा, और फिर आटा लेने के बाद डाल दो इसमें आधा चम्मच नमक। फिर आटा और नमक को साथ में मिला लो। फिर इन्हें मिलाने के बाद अब इसमें डाल दो थोड़ा थोड़ा करके पानी, और पानी डालने के बाद अब इसे नॉर्मली गूँथ लो, जैसे कि नॉर्मल आटा गूँथा जाता है। फिर इसे अच्छे से गूँथने के बाद आखिर में डाल दो थोड़ा सा तेल, और तेल के साथ इसे दोबारा मसल लो। फिर से मसलने के बाद अब बनाना है इसका पेड़ा। फिर पेड़ा बनाने के बाद ऊपर से डाल दो थोड़ा सा सूखा आटा, और सूखा आटा डालने के बाद इसे बेल लो। फिर से बेलने के बाद अब डाल देना थोड़ा सा तेल, और तेल को हाथों से फैला लो। फिर डाल दो थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा धनिया, और धनिया डालने के बाद अब इसे धीरे धीरे करके इस तरह से फोल्ड कर लो। फिर इस तरह से इसे फोल्ड करने के बाद अब इसे चकली की तरह फोल्ड कर लो, और फिर इसे धीरे धीरे इस तरह से फोल्ड करने के बाद अब इसे बेल लेना है। तो देखो, पहले तो हाथों से हल्का